अगर आपके भी घर में ये कप सिरप है तो इसको तुरंत फेंक दो। रिपोर्ट्स के हिसाब से दोस्तों कुछ कप सिरप में ऐसे खतरनाक केमिकल पाए गए हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ही रिस्की है। ये रहे वो 5 सिरप जिनके नाम से भी आपको यहाँ पर बचना चाहिए। पहला यहाँ पर कॉफड्रिल कप सिरप, दूसरा रिफ्रेश टीआर कप सिरप, तीसरा यहाँ पर रिलाइफ कप सिरप, चौथा यहाँ पर कॉफ्लेमैक्स कप सिरप और पांचवा दोस्तों यहाँ पर रिफ्रेश एएनएफ कप सिरप। ये सभी सिरप्स रिपोर्ट्स के हिसाब से अनसेफ पाए गए हैं और इन पर सरकार ने भी जो कार्रवाई की है। अगर आपके भी घर में ये सिरप है तो इसे अभी के अभी फेंक दो।